हे एवरीवन, वेलकम बैक टू अबेदास किचन। हाय, मैं हूँ अबेदा। आज हम बनाने जा रहे हैं एक सिंपल और कॉमन सी रेसिपी जो है चिकन करी। पर जिस तरीके से मैं बनाने जा रही हूँ आप इस तरीके से ट्राई कीजिए, तब आपको पता चलेगा कि ये कितनी डिलीशियस बनती है। इसके लिए लेंगे हम 600 ग्राम बोनलेस चिकन, आप विद बोन्स भी ले सकते हैं। उसमें डालेंगे 1 टीस्पून नमक, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, कश्मीरी लाल मिर्च 1 टीस्पून, 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और 3 टेबलस्पून दही। इसे डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मैरिनेट कर लेंगे 15 मिनट के लिए। अब एक कढ़ाई में लेंगे 3 टेबलस्पून तेल, उसमें डालेंगे 2 तेज पत्ता, 1 दालचीनी, 4 इलायची और 5 लौंग, और इसे थोड़ी देर के लिए सौटे कर लेंगे जब तक ये खुशबूदार नहीं हो जाता। अब डालेंगे 2 बारीक कटा हुआ प्याज और इसे जब तक गोल्डन नहीं हो जाता तब तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। अभी हल्का गोल्डन हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और जब तक इसका कच्चापन चला नहीं जाता इसे हम अच्छे से भून लेंगे। अब हम डालेंगे 2 बारीक कटा हुआ टमाटर, इसे स्टर कर ले और इसको जल्दी गलाने के लिए हम डालेंगे इसमें 1 टीस्पून नमक या टेस्ट के हिसाब से आप डाल लें और इसे तब तक पकाएं जब तक ये नरम नहीं हो जाता। अब ये नरम हो गया है। इसमें डालेंगे हम 2 टेबलस्पून टमेटो प्योरी, इसे भी स्टर कर लें, 1 मिनट के लिए पका लें और इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, धनिया पाउडर 1 टीस्पून और 1 टीस्पून गरम मसाला, और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें और इसे हम कम से कम 1 से 2 मिनट के लिए थोड़ा सा पानी डाल के पकाएंगे। यहाँ पे 1/4 कप पानी मैंने डाला है और इसे कवर करके धीमी आंच पे 2 मिनट के लिए पका लेते हैं। 2 मिनट बाद मसाला अच्छे से पक चुका है। इसको थोड़ा स्टर कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे वो मैरिनेट किया हुआ चिकन और चिकन को तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। अब ये कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें 1 कप पानी डालेंगे इसे मिला लें और इसे कवर करके धीमी मध्यम आंच पे 10 मिनट के लिए पका लेंगे या जब तक ये गल नहीं जाता। बीच बीच में स्टर करते भी रहेंगे। 10 मिनट बाद देखते हैं ये चिकन अच्छे से पक गया है। बोनलेस चिकन है तो जल्दी पक जाएगा, विद बोन्स है तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। अब इसे 2 मिनट के लिए अच्छे से और हम भून लेंगे और इसमें डालेंगे हम ग्रेवी के लिए पानी, जितनी ज़रूरत हो उतनी आप अपने हिसाब से डालें। कसूरी मेथी डालेंगे 1 टीस्पून और बारीक कटा हुआ धनिया 2 टेबलस्पून। अब 2 मिनट के लिए इसे हम सिमर कर लेंगे और हमारा चिकन करी बन के बिल्कुल रेडी है। आप इस तरीके से चिकन करी बना के देखिए, बहुत ही डिलीशियस बनती है। अपने फैमिलीज़ एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर रेसिपी अच्छी लगी तो आपको पता ही है क्या करना है, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम में भी फॉलो करें। अंटिल देन टेक केयर, बाय बाय।